श्रीमंदिर आज महाअष्टमी स्वतंत्र रीतनीति में पूजार्चना करपटे श्रीक्षेत्र में कोविड कटक भितर चली शारदीय पूजा माँ काकुड़ी खाई को गोसाणी मार आख्या दी जाए बारवाटी और जह्नी खाई गोसाणी को काकुड़ी खाई झील भाव में बेचना कर आह्वान कर वैष्णवी मतरे पूजार्चना कर तेरे गोसाणी मान पूजा काकुड़ी और जह्नी आदि फल बली पड़ विधि अच्छी श्रीक्षेत्र में गोसाणी पूजार परंपरा बेस पुरातन और आज श्रीक्षेत्र में महाअष्टमी और आप देख पारे कि गोसाणी माँ काकुड़ी खाई भौणी मान रही बारवाटी जहनी खाई और ए पूजार्चना चली निश्चित भाव जब कह बड़ बड़ मूर्तिर पूजार्चना आप देखिपे कि स्वतंत्र भाव में यह पूजा परंपरा को वैष्णवी पर्दे पूजा कराए और यह गोसाणी पूजा को बेस निया ढंग पाक आम सहित पूजक अच्छा तो प्रतिक्रिया नवा और किभली भाव में ये पूजार्चना करा मैंने जो पूजार्चना माँ माँ जनिखाई किभली पूजा ये दुर्गोच्छमा पद्धति रे पूजा करा जाए ये पूजा रे सर्वप्रथमे घट गंगा आवाहन करा जाए एवं घट स्थापन हुए घट स्थापन परे मृणमयी प्रतिमाकर प्राण प्रतिष्ठा दी कार्यक्रम करा जाए तापरे श्री जगन्नाथ महाप्रभु श्रीमंदिर जो भाई भाव नीति परिचालित होता अवकाश बल्लभ सकाळ धूप मध्यान्न धूप सायंकालीन धूप ठीक से भाव माँ तदविधि ये कार्य संपन्न करा जाए दिव्या दया ततमिदम जगदात्म सगत्या निशेष देव गण सगति समूह मूर्तिया तामं विकाम खेल देव महर्षि पूजियाम भक्तिया नतास्म विदधातु शुभा निशान न समाकम आंभ मानंकर समस्त प्रकार सुख शांति दात्री त्रैलोक्य पाविनी भगवती जगदम्बा दुर्गा जन्ही खाई नामरे नामित ही दोलमंडप साही जन्हीमुंडियारे पूजित ही आगचंत पूजा दर्शन मैंने समस्ते कोरोना पे इनका समस्ते दूर रे रहे किना दर्शन कर चुने इटा भल्ल सिस्टम है जी आमे मैंने मध्य समस्ते पब्लिक सपोर्ट करु चुके थे पाइंका आउ देवी मान करो तो जहाँ जिम थी दर्शन हो बागत चली जी आउ आमे भी खुशी हो चुके दर्शन करके इस चौथे वर्ष ये भसन उत्सव है वो नहीं एवं कोविड कटकड़ा को नहीं केवल ये मूर्ति मानक नहीं विसर्जन हो प्रशासन पक्ष स्वतंत्र व्यवस्था ग्रहण करदी कह तेरे संपूर्ण भाव में कि माँ को आह्वान को समस्ते घर घर पालन करेंगे निज मन आराधना करेंगे से नहीं समस्त व्यवस्था ग्रहण करमें आशा करवा माँ समस्त मंगल करूँ एवं ये गोसाणी पूजा समस्ते माँ का सहित जड़ित हूँ कितु मंडप को न आसी घर घर माँ को आह्वान करूँ कारण सबकि माँ का आशीर्वाद दूरे जीव समस्त घर घर सुख शांति रही पारे।